Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. सिर्फ हमारे फैमिली मेम्बर्स में से उनके लिए बताता चलूँ जिनको इस ब्रीड के बारे में नहीं पता है। ये ब्रीड का नाम सानेन है। ये इंडिया के अंदर गांधी जी के टाइम पे इंपोर्ट हुई। ये बेसिकली स्विस ब्रीड है। इसका ओरिजिन स्विट्ज़रलैंड के एक वैली जिसका नाम सानेन था वहाँ से हुआ। ये ब्रीड की जो फीमेल्स होती है वो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर दूध का प्रोडक्शन दे पाती है। इस वजह से दूध के प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ये ब्रीड इंडिया में भी इंपोर्ट हुई। महाराष्ट्र के अंदर सबसे फेमस सानेन का जो गोट फार्म है वो फार्म का नाम है आई गोट फार्म। और ये बच्चा जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये आई गोट फार्म के मेन ब्रीडर के ब्लड लाइन से ही लिया गया है। ये ब्रीड दूध के प्रोडक्शन के अलावा भी ओवरऑल खूबसूरती और सिक्कों की वजह से बहुत ही पॉपुलर है। सिक्कों का मतलब होता है हॉर्न्स, जो आप देख सकते हैं इनके काफ़ी बड़े और ये बच्चे के तो कंप्लीट मार्बल वाइट हॉर्न्स हैं। अनलाइक हमारे कोटे बकरों के जैसा इसके सींग काफ़ी मजबूत होते हैं। गर्मी भी होती है और इतने मजबूत होते हैं कि आप यही बच्चे को पकड़ के चलें कि बकरा जब गर्म होता है दीवारों पे अपनी सींग पटकता है तो आप ये सोच सकते हैं कि दूसरा बकरा अगर सामने हो तो किस तरीके से वो अटैक करेगा। ये ब्रीड की प्योरिटी उसके सिक्कों से पता चलती है, उसके कानों से पता चलती है जो छोटे और सामने की तरफ खड़े होते हैं। इनकी हाइट अप्रॉक्सीमेटली 35 से 37 इंच होती है और ये बच्चे का वेट अप्रॉक्सीमेटली 65 से 70 माशाल्लाह से 2020 के लिए अगर आप लेना चाहते हैं तो भी बेहतरीन है। और अगर आप इसको 1 से 2 साल और पालना चाहते हैं तो भी आउटस्टैंडिंग रहेगा इंशाल्लाह। ये बच्चे का ओनर का नाम मुनव्वर भाई है जो कैंप चौक पूना से है। मैं उनका मोबाइल नंबर स्क्रीन पे भी डाल दूंगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। तो जिस किसी भाई को इस खूबसूरत और बेहतरीन सानेन को ख़रीदने में इंटरेस्ट हो तो वो डेफिनेटली डायरेक्टली इसके ओनर मुनव्वर भाई को कांटेक्ट कर सकते हैं। 99% इंशाल्लाह ईद से पहले आपको बॉम्बे और पूना के अंदर आप जहाँ चाहे वहाँ पे आपको डिलीवरी इसकी मिल जाएंगी। At last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself and see you soon. Allah Hafiz.